अभी तुमने सोचा है कि जब हमें भूख लगती है तो हमारा ये पेट गुड़गुड़ की आवाज क्यों करने लगता है? मतलब ये आवाज है किस चीज की? तो देखो, हमारी बॉडी में चीजें नॉर्मल तरीके से मूव नहीं करती है, वो कॉन्ट्रैक्शन यानी दबाव की वजह से मूव करती है। और ये आवाज हमारे पेट और इंटेस्टाइन दोनों से आती है और ये आवाज 24 घंटे आती है। लेकिन जब हम खाना खा चुके होते हैं तो खाने की वजह से आवाज ये दब जाती है, जिससे हमें सुनाई नहीं देती। लेकिन जब हमारा पेट खाली होता है तो उसमें हवा और पानी के अलावा कुछ नहीं होता, इसलिए जब पेट बचा कुचा माल निकाल रहा होता है तो ये आवाज हमें सुनाई देती है। और उस वक्त हमारा पेट ज्यादा खाली होता है, इसलिए आवाज हमें तेजी से सुनाई देती है। कभी कभी तो ये आवाज इतनी तेज सुनाई देती है कि पता ही नहीं चलता कि आवाज ये पेट से आ रही है या कहीं और से।